अस्सलामुअलैकुम वीवर, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ दाल चावल रेसिपी। दाल मूंग और मसूर जो कि आपने देखी, मैंने उसको गीला किया था आधे घंटे के लिए। आधे घंटे बाद प्रेशर कुकर में मैंने पानी गर्म किया है और इसमें मैंने दाल शामिल कर दी है। मैं आपका अपना शेफ़ वलीद आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट्स और शेयर करना मत भूलिएगा। तो दाल को जैसे जोश आया इसके ऊपर जाग आई, और जाग आपने लाजमी रिमूव कर लेनी है, क्योंकि जाग से दाल नहीं रिमूव करेंगे तो इसका ज़ायका ख़राब होगा। उससे दाल के अंदर आपको एक स्मेल आएगी। अगर आप जाग रिमूव कर देंगे तो वो स्मेल नहीं आएगी, दाल की खुशबू आपको आ जाएगी। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को कंप्लीट देखिएगा स्टेप बाई स्टेप, ताकि आपको समझ आ सके। और वीडियो के आखिर में कमेंट करना भी मत भूलिएगा। इसमें मैंने शामिल किया 1 टीस्पून ज़ीरा, 1 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च, 1 टीस्पून इसमें हल्दी शामिल की है और 1 टीस्पून इसमें मैंने लाल मिर्च शामिल की है। शामिल करने के बाद इसमें जनाब हम शामिल करने जा रहे हैं जो लहसुन, प्याज, टमाटर और हरी मिर्च। एक प्याज था छोटा सा मेरे पास, एक टमाटर था दरमियाने साइज़ का, 5 से 6 जुगे लहसुन के और 2 सब्ज़ मिर्च, वो जनाब मैंने इसमें शामिल किए और इसको लगा दिया हमने 12 मिनट के लिए प्रेशर। 12 मिनट कंप्लीट हुए तो हमने प्रेशर खोला तो देखें माशाल्लाह से दाल हमारी गल चुकी है बेहतरीन किस्म की। इसको ऐसे अच्छे से घोट लेंगे और इसके अंदर पानी क्योंकि थोड़ा सा ज़्यादा है तो हम इसको थोड़ी देर चूल्हे पर रखेंगे ताकि इसका पानी खुश्क हो जाए। इतनी देर में हमने इसको तड़का भी लगाना है, तो तड़के का सामान भी साथ तैयार करते हैं। इतने में पानी खुश्क हो जाएगा तो हम इसको तड़का भी लगा लेंगे। देखिए जैसे कि आप देख सकते हैं पानी खुश्क हो गया है, तो दाल भी हमारी माशाल्लाह से बेहतरीन थिक हो चुकी है और पतली हो चुकी है, चावलों के लिए परफेक्ट हो चुकी है। यहाँ पे आप इसमें चाहें तो नमक मिर्च भी बराबर कर सकते हैं। तड़के के लिए आपने एक फ्राई पैन लेना है। फ्राई पैन लिया है मैंने, जैसा कि आप देख सकते हैं। फ्राई पैन में हमने ऐड करना है ऑयल या घी, जो भी आप पसंद करते हैं वो शामिल कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे आधा कप इसमें ऑयल शामिल किया है और इसमें हम शामिल करेंगे थोड़ा सा प्याज, और इसके साथ मेरे पास थोड़ा सा लहसुन भी है, तो लहसुन हम थोड़ी बाद में शामिल करेंगे। पहले हमने प्याज शामिल करना है। प्याज जैसे थोड़ा सा पक जाएगा हम इसमें सब्ज़ मिर्च है मेरे पास एक कटी हुई लंबी लंबी, और लहसुन के जो है ना 8 से 10 जो मैंने स्लाइस टाइप काट लिए थे वो मैंने इसमें शामिल कर दिए हैं। लेकिन आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसको हमने यहाँ पे कर लेना है गोल्डन ब्राउन। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये गोल्डन ब्राउन होने जा रहा है, तो आपने इसको गोल्डन ब्राउन करने होने देना है। और इसमें हम शामिल करेंगे ज़ीरा, सफ़ेद ज़ीरा तकरीबन 1 टीस्पून, और इसके साथ ही इसमें जनाब हम थोड़ी सी लाल मिर्च शामिल करेंगे 1/2 टीस्पून, और इसको अप्लाई करेंगे दाल के ऊपर और इसके ऊपर लगा देंगे ढकना। चलते हैं चावलों की तरफ। वीडियो बहुत लंबी होने जा रही है क्योंकि आज 2 डिशें इकट्ठी बनाने जा रहा हूँ। चावलों के लिए मैंने जनाब बहुत ही आसान रेसिपी है जो मैंने इसके साथ चावल तैयार किए हैं, आपको मज़ा आने वाला है, यकीन करें आज। तो चावलों को मैंने 1 कप चावल हैं मेरे हिसाब से, तो उसके हिसाब से मैंने इसमें 1/2 कप ऑयल शामिल किया है और थोड़ा सा मैंने इसमें लहसुन शामिल किया है, 1 टेबल स्पून लहसुन। अदरक का पेस्ट है वो इसमें शामिल किया। जैसे ये गोल्डन ब्राउन हो जाएगा इसमें मैंने 1 टीस्पून ज़ीरा शामिल करना है। तो लीजिए जनाब, ये गोल्डन ब्राउन होने जा रहा है। जैसे ही जनाब इसका कलर चेंज होना शुरू हो जाएगा तो मैं इसमें शामिल कर दूंगा सफ़ेद ज़ीरा। लेकिन आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब वीडियो अच्छी लगे तो अपना कमेंट्स से ज़रूर मुझे आगाह कीजिएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं कि लहसुन हमारा ब्राउन हो गया है, तो हम इसमें शामिल करेंगे 1 टीस्पून ज़ीरा, सफ़ेद ज़ीरा यहाँ पे मेरे पास। ज़ीरे को थोड़ा सा भूनेंगे और भूनने के बाद इसमें हम शामिल करेंगे पानी। पहले आप थोड़ा सा पानी शामिल कर लेंगे और बाद में हम चावलों के हिसाब से इसमें पानी डाल देंगे।
अब मेरे पास जो चावल हैं वो अच्छे वाले हैं, तो मैंने जितने चावल के लिए किए हैं मैंने उससे डबल इसमें पानी शामिल किया है। इसमें जनाब मैंने शामिल किया थोड़ी सी हल्दी, तकरीबन 1 टीस्पून। ये ऑप्शनल है, आप ना भी यूज़ करना चाहें तो कोई मसला नहीं है। आप जनाब मेरे पास जो चावल हैं उसमें मैंने जितने चावल गीले किए हैं उससे डबल मैंने इसमें पानी डालना है। ठीक है जी, आपके पास जो चावल हैं आप उस हिसाब से देखिए, कोशिश किया करें जितने चावल हो उससे थोड़ा सा पानी ऊपर डाला करें। फ़र्ज़ करें आपने 1 कप चावल अगर बासमती या नॉर्मल वाली, तो आप 1 कप अगर है तो 1.5 कप पानी डाल दें। अब जनाब हम इसमें पानी को जोश आ चुका है तो इसमें नमक शामिल करेंगे ज़ायके के हिसाब से, और इसमें शामिल कर देंगे चावल जो कि मैंने 20 मिनट के लिए गीले किए थे। चावलों का पानी जनाब हम खुश्क करेंगे। जैसे चावलों का पानी खुश्क हो जाएगा तो हम इसको लगाएंगे तकरीबन 10 मिनट के लिए दम। लेकिन अफसोस की बात है कि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, और ना ही आपने जाते हुए कमेंट्स करना है, और ना ही आपने वीडियो को लाइक करना है, क्योंकि आपको मज़े का खाना मिल गया है। आपको ज़रूरत ही क्या है इस अमल की। अब आप देख सकते हैं कि चावलों का पानी यहाँ पे खुश्क होने जा रहा है, तो मैं इसको लगा दिया दम और चूल्हे का आंच कर दिया स्लो। तो 10 मिनट बाद इसको मैं खोलता हूँ तो मेरा बेहतरीन किस्म का जो पुलाव है वो तैयार हो चुका है। आप इस तरह पुलाव को और दाल को ज़रूर इंजॉय कीजिएगा, और मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अगर कोई बात पूछनी हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। इसके साथ ही मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।